धर्मशाला में खराब सड़कों की मरम्मत के लिए 3 करोड़ की राशि स्वीकृत की गई है। स्वास्थ्य मंत्री विपिन परमार का कहना है कि सड़क को बनने से 1000 लोगों को लाभान्वित होंगे। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत सड़कों का व्यापक विस्तार किया जा रहा है और सड़क निर्माण का कार्य जल्द से जल्द शुरू कर दिया जाएगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वर्तमान सरकार आम और गरीब आदमी के हितों और जनभावनाओं के अनुरूप कार्य करने वाली सरकार है। सरकार लोगों के विश्वास और भावनाओं को ध्यान में ही रखकर योजनाओं को बनाती है ताकि लोगों को अधिक से अधिक इसका लाभ मिल सके।